السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله على النبي وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد فقال النبي صلى الله عليه وسلم لجابر بن سليم لا تسبن أحدا أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ نے ہم تمام کے ساتھ بے انتہا کرم کا شفقت کا محبت کا عنایت کا معاملہ کیا اس نے جمعہ کی ان مبارک گھڑیوں میں اپنے پاک بارگاہ میں حاضری کی توفیق عطا فرمائی دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہم سب کے حاضر ہونے کو جمع ہونے کو جڑنے کو مل بیٹھنے کو سننے سنانے کو دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرمائے اور دعا کیجیے مسجد کے باہر قدم رکھنے سے پہلے اللہ ہم تمام کو اپنے نیک بندوں میں شامل کر لیں گزشتہ جمعہ سے پہلے والی جمعہ میں یہ بات عرض کی جا رہی تھی اور بات یہاں تک پہنچی تھی ایک صحابی ان کا نام ہے جابر بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی پہلی ملاقات انہوں نے پہلی مرتبہ حضور کو دیکھا اور حضور کے پاس تشریف لائے اور بہت ساری باتیں ہوئی پھر انہوں نے حضور سے کہا اے اللہ کے حبیب آپ مجھے کچھ نصیحت فرمائیے تو آقا رحمت للعالمین نے ان کو پانچ نصیحتیں کی پہلی نصیحت یہ تھی لا تسبن احدا دیکھو کسی کو گالی مت دو کسی کو برا بھرا مت کہو حدیث میں عام لفظ ہے لا تسبن احدا کسی کو گالی مت اور کسی کو برا بھرا مت کہو اسلام مسلمان کو گالی دینے سے منع کرتا ہے مسلمان کو برا بھلا کہنے سے اسلام منع کرتا ہے مسلمان کی شان میں گستاخی کرنے سے مسلمان پہ لانتان کرنے سے اسلام منع کرتا ہے اسلامی تعلیم یہ ہے کہ تم مسلمان کو دعا دو بد دعا مت دو لانتان مت کرو مسلمان کی شان میں گستاخی مت کرو اور مسلمان کو برا بھلا مت کرو حضور نے حضرت جابر کے ذریعے قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو بتایا دیکھو تم کسی مسلمان کو اور کسی کو گالی مت دو حدیث میں یہ نہیں ہے کسی انسان کو گالی مت دو یہ ہے کسی کو گالی مت دو مطلب یہ ہے کسی جانور کو گالی مت دو کسی انسان کو گالی مت دو کافر کو گالی مت دو نمازی کو گالی مت دو بے نمازی کو گالی مت دو دیہات کا رہنے والا اسے گالی نہ دو شہر کا رہنے والا اسے گالی نہ دو گالی دینا بڑا گناہ ہے اسلام میں علماء نے لکھا کبیرہ گناہوں میں سے ایک کبیرہ گناہ کسی مسلمان کو گالی دینا کبیرہ گناہ بڑا گناہ گناہ کی دو قسمیں ہیں ایک چھوٹا گناہ چھوٹے گناہ نماز سے معاف ہو جاتے ہیں چھوٹے گناہ وضو سے معاف ہوتے ہیں دعا سے معاف ہوتے ہیں اور بڑے گناہ جب تک سچے پکے دل سے آپ توبہ نہیں کر لیتے استغفار نہیں کرتے اس وقت تک وہ بڑا گناہ معاف نہیں ہوتا کسی مسلمان کو گالی دینا یہ بڑا گناہ ہے بغیر توبہ کے یہ گناہ معاف نہیں ہوتا اور اگر بغیر توبہ کیے ہوئے آدمی مر گیا تو حشر کے میدان میں اس سے پوچھو اور اس سے سوال ہوگا کسی کو گالی دینا یہ بہت بڑا گناہ ہے منع کیا گیا قرآن میں حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا اسلام نے منع کیا دین روکتا ہے اور کہتا ہے تم کسی کو گالی مت دو کعبے کو گرانا اتنا بڑا گناہ نہیں کعبے کو ڈھا دینا اور کعبے کو گرا دینا اتنا بڑا گناہ نہیں ہے جتنا بڑا گناہ کسی مسلمان کو گالی دینا اگر کوئی کعبے کو جلا دے اور خاکستر کر دے
और काबे को आग लगा दे तो पूरी दुनिया के मुसलमान उसको उसमें उसको आग लगा दे और पूरी दुनिया के मुसलमान गम गुस्से जाहिर करेंगे और पूरी दुनिया के मुसलमान उसकी टिक्का बोटी करें। कोई काबे को आग लगा दे पूरी दुनिया के मुसलमान उसको आग लगा देंगे, उसके टुकड़े कर देंगे। लेकिन काबे को आग लगा देना उससे बड़ा गुना किसी मुसलमान को गाली देना। आज कौन गाली नहीं देता? नमाजी गाली देता है, घरों में बड़े बच्चों को गाली दे रहे, बच्चे बच्चों को गाली दे रहे, मदरसों में गाली दी जा रही, स्कूलों में गालियां दी जा रही। हुजूर ने मना किया, गाली मत दो, गाली देना काबे को गिराने से बड़ा गुना। एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा के सामने गए, खाने काबा के सामने, और हुजूर ने खाने काबा को मुखातब किया और खाने काबा से कहा, मां अतीब तू कितना पाकीजा है। हुजूर खाने काबा के सामने ठहर के खाने काबा से कह रहे, मां अतीब कौन किससे कह रहा है? रहमतुल लिल आलमीन शफीउल मुदनबी ताजदार मदीना इमामुल अंबिया खाने काबा से कह रहे, मां अतीब तू किस कदर पाकीजा है, मां अतीब रीह और तुझसे निकलने वाली खुशबू किस कदर पाकीजा है। काबा अल्लाह हम सबको दिखला दे और बार बार दिखला दे और बार बार काबे की ज़ियारत अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए और बार बार अल्लाह हम सबको काबे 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 शरीफ में पहुंचा दे। हुजूर काबे से कह रहे, मां अतीब सुन तेरी तू कितना पाकीजा है, मां अतीब रीह तेरी खुशबू कितनी पाकीजा है। फिर फरमा रहे, तेरे तुझसे ज्यादा पाकीजा और तुझसे ज्यादा इज्जतदार वो मुसलमान की इज्जत है, मुसलमान की इज्जत तुझसे ज्यादा है और मुसलमान मुसलमान की कदर तुझसे ज्यादा है, तेरी कदर से ज्यादा मुसलमान की कदर। फिर हुजूर ने फरमाया, एक मुसलमान के लिए दूसरे मुसलमान की चार चीजें हराम। हुजूर ने फरमाया, एक मुसलमान के लिए दूसरे मुसलमान की चार चीजें हराम। फरमाया, दमू उसकी जान हराम है। कोई मुसलमान किसी मुसलमान को नहीं मार सकता, कोई मुसलमान किसी मुसलमान को नाहक नहीं कत्ल कर सकता, कोई मुसलमान किसी मुसलमान की जान नहीं ले सकता। हुजूर ने मना फरमाया, दमू मुसलमान का खून हराम है एक मुसलमान के लिए। फिर फरमाया, मालू उसका माल हराम है। मुसलमान का माल नाहक आप नहीं खा सकते, डरा के नहीं ले सकते, धमका के नहीं ले सकते, गसम नहीं कर सकते किसी मुसलमान का माल। एक मुसलमान का माल दूसरे मुसलमान के लिए हराम। फिर फरमाया, वाइज़ुहु एक मुसलमान की इज्जत दूसरे मुसलमान के लिए हराम। मुसलमान किसी की बेइज्जती ना करे, मुसलमान किसी की बेइज्जती ना करे, हराम है बेइज्जती करना। कोई मुसलमान किसी मुसलमान की बेइज्जती कर रहा गुनाह है, अल्लाह की नज़र से गिर जाने वाला अमल है। कोई मुसलमान किसी मुसलमान की बेइज्जती करता है वो अल्लाह की नज़र से गिर जाता। और चौथे फरमाया, कोई मुसलमान किसी मुसलमान के बारे में कोई मुसलमान किसी मुसलमान के बारे में बुरा गुमान ना करे, हराम है बुरा गुमान करना। मुसलमान का किसी मुसलमान के बारे में बुरा गुमान करना हराम है। जैसे शराब की बूंद हराम है, जैसे खंजीर की बोटी हराम है, ऐसे मुसलमान का मुसलमान के बारे में बदगुमानी करना हराम, जायज़ नहीं है। कुरान में मना किया गया, अल्लाह ताला ने मना किया, कुरान की आयत है, अल्लाह फरमा रहे कोई किसी मुसलमान से बदगुमानी न करे, मुसलमान मुसलमान से खुशगुमानी रखे, अच्छा गुमान रखे, बुरा गुमान रखना हराम। हुजूर ने उसके बाद काबे को फरमाया, काबा सुन तेरी इज्जत से ज्यादा मुसलमान की इज्जत है, काबे से बड़ी इज्जत मुसलमान की इज्जत है। किसी मुसलमान को गाली देना काबे को गिराने से बड़ा गुना, किसी मुसलमान को गाली देना काबे को गिराने से बड़ा गुना। एक हदीस में हुजूर ने इरशाद फरमाया, जब मेरी उम्मत गाली गलौज करने लगी, इदा तशामत उम्मती जब मेरी उम्मत गाली गलौज करने लगी लगेगी सखतत मिन आइनिल्लाह तो अल्लाह की नजरों से उम्मत गिर जाए। जब मेरी उम्मत गाली गलौज करने लगेगी तो मेरी उम्मत अल्लाह की नजरों से गिर जाएगी। आज देखिए क्या हैसियत है मुसलमान, जब मुसलमान अल्लाह की नजर से गिरे तो दुनिया की नजरों से गिरे, मुसलमानों की कोई हैसियत नहीं। उसकी वजह यह गाली गलौज हम होगी,
हर आदमी एक दूसरे को गाली दे रहा है, ग्राहक गाली देता है, कस्टमर गाली देता है, बेचने वाला गाली देता है, खरीदने वाला गाली देता है, कोई नौकर है मालिक को गाली देता है, मालिक नौकर को गाली देता है, बाप बेटे को गाली देता है, बेटा बाप को गाली देता है, मियां बीवी एक दूसरे को गाली गलौज करते, भाई भाई को गाली देता है। गाली आम हो गई, इसलिए उम्मत नजरों से गिर गई। जब उम्मत में गाली गलौज आम होगी तो हुजूर ने फरमाया उम्मत अल्लाह की नजर से गिर जाएगी। एक हदीस में सरकार ने इरशाद फरमाया, एक हदीस में सरकार ने इरशाद फरमाया हुजूर के पास सहाबा है और सहाबा ने फरमाया अल्लाह के हबीब एक औरत है हमारे महल्ले में और औरत नेकियां करती है, दिन में रोजा रखती है, रात में तहज्जुद पढ़ती है, पूरी रात उसकी मुसल्ले पर गुजरती है और हर दिन रोजा रखती है, सिर्फ रमजान में रोजा नहीं रखती, रमजान के महीने में रोजा नहीं रखती, रोज रोजा रखती, सिर्फ अय्याम में 20 के रोजे नहीं रखती, महीने में 3 दिन रोजे नहीं रखती, हर दिन रोजा रखती, साल के 12 महीने रोजा रखती है, मुहर्रम में रोजा रखती है, सफर में रोजा रखती है, रबीउल अव्वल में, रबीउल सानी में, रजब में रोजा रखती है, शाबान में रोजा रखती है, पूरे साल के 12 महीने रोजा रखती है, रात भर नमाज पढ़ती है, सूरज गुरूब होने के बाद से सूरज तुलू होने तक रोजा, सूरज तुलू होने तक नफिल पढ़ती है और तहज्जुद पढ़ती है, और उसके पास कोई माल आता है तो माल अपने पास नहीं रखती, माल सदका कर देती है, खैरात करती है, गरीबों को देती है, यतीमों को देती है, मिस्किनों को देती है, बेवाओं को देती है, हाजतमंदों को देती है, जरूरतमंदों में तकसीम कर देती है, माल अपने पास नहीं रखती, पूरा माल गरीबों में हाजतमंदों में तकसीम कर देती है। उसके बाद सहाबा ने फरमाया अल्लाह के हबीब तू भी जीरान हो बिलिसानी, अल्लाह के हबीब उसकी एक आदत खराब है, वो अपनी जबान से अपने पड़ोसियों को तकलीफ देती है, जबान से पड़ोसियों को गाली देती है, अपनी जबान से पड़ोसियों को बुरा भला कहती है, पड़ोसियों को बेइज्जत करती है, पड़ोसियों की गीबत करती है, पड़ोसियों की शान में गुस्ताखी करती है। हुजूर ने इरशाद फरमाया ला खैर फीहा, सुनो उस औरत में कोई खैर नहीं है, ये अफिनार वो औरत जहन्नमी है, और वो औरत जहन्नमी है। आप अंदाजा लगाइए एक औरत दिन में रोजा रखती, हर दिन रोजा रखती, रोजाना रात में तहज्जुद पढ़ती, हर रात तहज्जुद पढ़ती, सदका खैरात करती है, माल अपने पास नहीं रखती, जबान उसकी महफूज नहीं है, सिर्फ जबान से पड़ोसियों को तकलीफ देती, गाली गलौज करती है जबान से। हुजूर ने फरमाया ला खैर फीहा, उसमें कोई खैर नहीं है, ही अफिनार वो औरत जहन्नमी है, वो औरत जहन्नमी है, जबान की वजह से। हुजूर ने फरमाया ना उसकी नमाज काम आएगी, ना उसकी तहज्जुद काम आएगी, ना उसके रोजे काम आएंगे, ना उसके सदका खैरात काम आएंगे, जबान की वजह से वो औरत जहन्नम में जाएगी। फिर सहाबा ने फरमाया अल्लाह के हबीब एक औरत है सिर्फ फर्ज रोजे रखती है, रमजान के फर्ज रोजे, आशूरे का रोजा नहीं रखती, अय्याम 20 के रोजे नहीं रखती, महीने के 3 दिन रोजे नहीं रखती, जुमेरात और पीर का रोजा नहीं रखती, फर्ज रोजे रखती, फर्ज नमाजें पढ़ती है, ज्यादा नमाज नहीं पढ़ती, गरीब औरत है, सदका खैरात भी नहीं करती, लेकिन वो अपनी जबान से अपने पड़ोसियों को तकलीफ नहीं देती, उसके पड़ोसी उससे खुश हैं। तो हुजूर ने फरमाया ये फिर जन्नत, वो औरत जन्नती है, वो औरत जन्नती है, हुजूर फरमा रहे वो औरत जन्नती है, वो औरत जन्नत में जाए, बहुत नमाज पढ़ने वाले, बहुत रोजा रखने वाले, बहुत सदका खैरात करने वाले, जबान जिनकी महफूज नहीं है, जबान से लोगों को गाली देते हैं, बुरा भला कहते हैं, लोगों को बेइज्जत करते हैं, ऐसे लोग हुजूर ने फरमाया जहन्नम में हो। और बहुत सारे लोग ज्यादा नमाज नहीं पढ़ते, ज्यादा रोजा नहीं करते, लेकिन जबान से किसी को तकलीफ नहीं देते, दिल नहीं दुखाते, हुजूर ने फरमाया वो जन्नती है। एक हदीस में हुजूर ने इरशाद फरमाया एक आदमी बहुत नेक अमल करता है, बहुत सारे नेक अमल करता है, इतने नेक अमल करता है, उसके नेक अमल की वजह से वो जन्नत के करीब पहुंच जाता है। आप ध्यान से सुनिए इस हदीस को और दिल के कानों से सुनिए और दिल में नोट कीजिए। सरकार फरमा रहे, अल्लाह के हबीब फरमा रहे, रहमतुल आलमीन फरमा रहे, शफीउल मुज़न्नबीन फरमा रहे, आप जैसा सच्चा न दुनिया में आया न कियामत तक आएगा, आप फरमा रहे, आमेना के लाल फरमा रहे,
अब्दुल्लाह के दुलाले दुलारे फरमा रहे, इमामुल अंबिया फरमा रहे, अल्लाह के हबीब फरमा रहे। एक आदमी बहुत नेक अमल करता है और इतना नेक अमल करता है उसके नेक अमल करने की वजह से वो जन्नत के करीब पहुंचता है, और इतने करीब पहुंचता है उसके और जन्नत में एक बालिश का फासला रह जाता है, उसके और जन्नत के बीच एक बालिश का फासला रह जाता है। फिर अचानक वो अपनी जबान से किसी को बुरा भला कहता है और जबान से कोई बुरा लफ्ज इस्तेमाल करता है और उसकी जबान उसके काबू से बाहर आ जाती है और गाली गलौज करता है तो उसकी जबान से कोई बुरा लफ्ज निकलता है, फिर उसकी वजह से अल्लाह उसको जन्नत से दूर करते हैं और जहन्नम में औंधे मुंह गिरा देते हैं। एक लफ्ज जो जबान से बुरा निकले अल्लाह ताला उस एक लफ्ज की वजह से उसके पूरे नेकियों को गारत कर देते हैं और बेकार कर देते हैं, और उस एक लफ्ज की वजह से अल्लाह ताला उसको जहन्नम में औंधे मुंह गिरा देते हैं। फिर हुजूर ने फरमाया एक आदमी गुनाह करता है, बदियां करता है, बुरे काम करता है, अल्लाह को नाराज करने वाले काम करता है और इतना इतने बुरे काम करता है उसकी बुराई की वजह से वो जहन्नम के किनारे तक पहुंच जाता है, और जहन्नम के इतने किनारे तक पहुंचता है उसके और जहन्नम के बीच में एक बालिश का फासला रह जाता है। फिर अचानक उसकी जबान से कोई अच्छा जुमला निकलता है, उसकी जबान से कोई अच्छा जुमला निकलता है, जबान से अच्छी बात निकालना भी सदका है। सदका वो नहीं है सिर्फ, सदका वो नहीं है जो किसी गरीब के हाथ में दे दिया जाए, सदका वो नहीं है सिर्फ अनाज और गल्ला किसी मिस्कीन को दे दिया जाए। हुजूर ने फरमाया अल कलिमतु तय्यिबतु सदकतु, अच्छी बात कहना भी सदका है, किसी से मुस्कुरा के मिलना भी सदका है, खंदा पेशानी से मिलना, खुशी से मिलना, आप किसी से मिल रहे हैं आपके चेहरे पर खुशी है, सदका है। इमातुल अदानी तरीक, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटाना भी सदका है, ये सदका, इस पे भी सदके का सवाब मिलता है। तो हुजूर ने फरमाया एक आदमी बहुत गुनाह करता है और गुनाह करने की वजह से वो जहन्नम के करीब पहुंचता है, और इतने करीब पहुंचता है उसके और जहन्नम के बीच एक बारिश का फासला रह जाता है, अचानक उसकी जबान से कोई अच्छा जुमला निकलता है, उसके अच्छे जुमले की वजह से अल्लाह ताला उसको जहन्नम से दूर करते हैं और अल्लाह उसको दुनिया से 10 गुनी बड़ी जन्नत में पहुंचा देते हैं। एक जुमले की वजह से, जबान से निकलने वाले एक लफ्ज की वजह से अल्लाह उसको जहन्नम से बचाते हैं और जन्नत में पहुंचाते हैं, और एक बंदे को जबान से बुरे लफ्ज के निकालने की वजह से जन्नत से दूर करते हैं और अल्लाह ताला उसको जहन्नम में पहुंचा देते हैं। एक मर्तबा हुजूर औरतों में खिताब फरमा रहे थे, औरतों को नसीहत कर रहे थे। हुजूर ने औरतों से फरमाया मैंने तुमको जहन्नम में मर्दों से ज्यादा जलते हुए देखा, तुम मर्दों से ज्यादा जहन्नम में पहुंचो, तुम्हारी तादाद मर्दों से ज्यादा जहन्नम में मैंने देखा। औरतें रो पड़ी और एक औरत ने रोते हुए पूछा अल्लाह के हबीब किस वजह से हमारी तादाद मर्दों से ज्यादा जहन्नम में होगी। तो हुजूर ने इरशाद फरमाया दो चीजों की वजह से, तकसुरन लाशी व तकफुरन लान, तकफुरन लाशी व तकसुरन लान, तकफुरन लाशी, तुम शोहरों की नाफरमानी ज्यादा करती है, नाशुकरापन तुम्हारी जिंदगी में ज्यादा होता है। बुखारी शरीफ में है पूरी जिंदगी एक औरत को आप कुछ ला के दो, खिला दो, पिला दो, और आखिर में वो औरत ये कहेगी तुम्हारे घर में मिला ही क्या है, रोटी के 2 टुकड़े मिले, कपड़े के 2 छिटड़े मिले और बर्तन के 2 ठीकरे मिले, इसके अलावा तुम्हारे साथ मुझे मिला ही क्या है। औरतों में नाशुकरापन ज्यादा होता है। तो हुजूर ने फरमाया तुम शोहरों की नाशुकरी होती हो, इस वजह से तुम जहन्नम में ज्यादा जलो। और दूसरा फरमाया तकसुर नलान, लान तान तुम ज्यादा करती हो, लानत ज्यादा भेजती हो, बात पे एक दूसरे पे तुम लानत भेजती हो, लान तान करने की वजह से तुम जहन्नम में ज्यादा जलो। मालूम यह हुआ जबान की वजह से लोग जहन्नम में ज्यादा जलेंगे, जबान की वजह से। जिसकी जबान काबू में है वो जन्नत में जाएगा और जिसकी जबान बेकाबू है वो जहन्नम में जाएगा। जो गाली गलौज करेगा वो अल्लाह की नजर से गिरेगा, और जो दुआएं देगा और जबान को कंट्रोल में रखेगा उस पर अल्लाह की रहमत बरसेगी, फरिश्ते उसका साथ देंगे। एक मरतबा हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी, हजरत अबू हुरैरा फरमाते
सहाबा का मजमा है, रसूलुल्लाह तशरीफ फरमा है, साथ में हजरत अबू बकर हैं, हुजूर तशरीफ फरमा, कायनात के सरदार अल्लाह के हबीब तशरीफ फरमा, हजरत अबू बकर हैं। एक आदमी आया और वो हजरत अबू बकर को गाली गलोश करने लगा और हजरत अबू बकर को बुरा भला कहने लगा। जब तक वो हजरत अबू बकर को बुरा भला कहता था, हुजूर खामोश थे और हुजूर मुस्कुरा रहे थे। बहुत देर हो गई, जब सबर का दामन हजरत अबू बकर के हाथ से छूटा और सबर का पैमाना लबरेज हुआ और जब बात बर्दाश्त से बाहर हुई, तो हजरत अबू बकर ने उस आदमी का जवाब दिया। और जैसे हजरत अबू बकर जवाब देने लगे, रसूलुल्लाह नाराज हो गए, आपके चेहरे का रंग बदला और आप उस जगह से उठे, खड़े हो गए और आप चल दिए। हजरत अबू बकर रसूलुल्लाह के पीछे चल पड़े, दामन पकड़ा रसूलुल्लाह का, कहने लगे अल्लाह के हबीब आप क्यों नाराज हो गए, जब तक वो गाली दे रहा था आप मुस्कुरा रहे थे और जब मैं जवाब देने लगा तो आप चल दिए, आप नाराज हो गए। हुजूर ने क्या जवाब दिया? फरमाया अबू बकर, जब वो आदमी तुम्हें गाली दे रहा था तो तुम्हारी तरफ से एक फरिश्ता आया था, वो फरिश्ता जवाब दे रहा था, फरिश्ता तुम्हारा जवाब दे रहा था, तुम्हारी तरफ से उस आदमी को जवाब दे रहा था, और जब तुम जवाब देने लगे तो बीच में शैतान आ गया, फरिश्ता चला गया, और जहां से फरिश्ता जाता है वहां मैं नहीं बैठता और जहां शैतान आता है वहां मैं नहीं रहता, शैतान के साथ मेरा कोई जोड़ नहीं है, और जब शैतान आ गया तो मैं वहां से उठ गया और मैं चलता बन गया। उसके बाद हुजूर ने फरमाया अबू बकर सुनो, तीन चीजें हक हैं, तीन चीजें, हुजूर ने फरमाया तीन चीजें हक हैं, कोई किसी पे जुल्म करे और मजलूम जिस पर जुल्म किया जा रहा वो बर्दाश्त करे, वो बदला ले सकता है फिर भी बदला ना ले, खामोश रहे बदला ना ले, तो फरमाया फिर अल्लाह उस आदमी की मदद करता है, उसकी मदद आसमानों से होती है, अल्लाह के पास से उसकी डायरेक्ट मदद होती है, इनडायरेक्ट मदद नहीं होती, फिर अल्लाह ताला उसकी डायरेक्ट मदद करते हैं। और दूसरी चीज हक है, और दूसरा क्या है? फरमाया कोई जोड़ने के लिए, लोगों को जोड़ने के लिए हदिया देगा, तोहफा देगा, तो अल्लाह ताला उसको ऐसी जगह से रोजी देंगे, माल देंगे, वो गुमान नहीं कर सके, अल्लाह ताला उसकी रोजी बढ़ा दे। लोगों को जोड़ने के लिए हदिया दे, जैसे दो लोग आपस में बात नहीं कर रहे, दोनों में बन नहीं रही है, दोनों एक दूसरे की सूरत नहीं देख रहे, एक आदमी दोनों को मिलाने के लिए दावत कर रहा है और दोनों को खिला रहा है, खर्चा कर रहा है, अपने जेब से खर्च कर रहा है, दोनों को हदिया दे रहा है, एक को ये कह रहा है कि ये उनकी तरफ से हदिया है, दूसरे को कह रहा है ये आपके दुश्मन की तरफ से हदिया, मिलाने के लिए माल खर्च कर रहा है। हुजूर ने फरमाया अल्लाह उसके माल को बढ़ा दे। और तीसरी चीज हक है, हुजूर ने फरमाया कोई आदमी माल बढ़ाने के लिए भीख मांग रहा है, जरूरत के लिए भीख नहीं मांग रहा, मजबूरी में भीख नहीं मांग रहा, परेशानी में भीख नहीं मांग रहा, लाचार है भीख नहीं मांग रहा, माल बढ़ाने के लिए भीख मांग रहा कि मैं अपना माल बढ़ाऊं और इजाफा करूं, हुजूर ने फरमाया फिर अल्लाह उसके माल को घटा दे और उसके माल में अल्लाह ताला कमी कर दे। तो मालूम यह हुआ, गाली गलौज करने से फरिश्ते हट जाते हैं, फरिश्तों की मदद हट जाती है और फरिश्ते वहां से चले जाते हैं, शैतान बीच में आ जाता है, गाली गलौज करने की वजह से शैतान बीच में आ जाता है। गाली गलौज बड़ा गुनाह है, मना किया गया, हदीस से मना किया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, हजरत आयशा रदी अल्लाह तआला ने हजरत सफिया हजरत आयशा पूरे मुसलमानों की माँ है, हुजूर की ज़ौजा मोहतरमा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी अज़वाज मुतहरात है, हजरत आयशा ने हुजूर की मौजूदगी में हजरत सफिया के बारे में कहा, सफिया वो छोटे कद वाली सफिया, कद जिनका छोटा है, गिद्दी सफिया, किसी का कद छोटा होना उसके अख्तियार में नहीं है, अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में, आदमी गोरा काला नकटा लंगड़ा लूला बहरा गूंगा अंधा अपने अख्तियार से नहीं होता, अल्लाह के करने से होता है, किसी के अपने अख्तियार में नहीं है लंबा होना, इसलिए फरमाया किसी में ऐब निकालना अल्लाह की कुदरत में ऐब निकालना, कोई आदमी किसी को काला कह रहा है वो डायरेक्ट कोई इनडायरेक्ट अल्लाह को काला कह रहा है, कोई किसी को लंगड़ा कह रहा है तो वो इनडायरेक्ट अल्लाह को लंगड़ा कह रहा है, नऊज़ बिल्लाह, किसी को अंधा कहने वाला वो अल्लाह को अंधा कहने वाला, अंधा कहने वाला, इसलिए किसी में ऐब नहीं निकालना,
किसी को बुरा भला नहीं कहना, मना किया गया। हजरत आयशा ने फरमाया, वो आयशा जिनका कद छोटा है, हुजूर नाराज हो गए। हुजूर ने फरमाया, आयशा तुमने ऐसी बात कही, अगर तुम्हारी बात को समंदर में मिला दिया जाए तो समंदर के खारेपन में इजाफा हो जाए। तुमने ऐसी बात कही, अगर तुम्हारी बात समंदर में मिला दी जाए तो समंदर के खारेपन में इजाफा होगा। एक मरतबा हजरत सफिया उनका ऊंट बीमार हो गया तो हुजूर ने हजरत जैनब से कहा, जैनब हुजूर की बीवी हम सबकी अम्मी जान, हजरत जैनब से कहा, जैनब अपना ऊंट सफिया को दो। तो हजरत जैनब की जबान से बेख्तियार निकला, वो सफिया यहूदन सफिया, यहूदिया सफिया। हजरत सफिया पहले यहूदी थी, बाद में मुसलमान हुई, फिर हुजूर की बीवी बनी। तो हजरत जैनब ने तान करते हुए कहा, वो यहूदन सफिया उसको मैं अपना ऊंट दूं। उनकी ये बात सुन के हुजूर नाराज हुए। सुनो मेरे भाइयों, 3 महीने तक हुजूर ने हजरत जैनब से बात नहीं किया। 3 महीने तक न हजरत जैनब से बात करते, न हजरत जैनब के घर आते। 3 महीने तक हुजूर ने बात नहीं की। फिर हजरत जैनब नाउमीद हो गई थी। 3 महीने के बाद हुजूर ने फरमाया, जैनब तुमने जो सफिया की शान में गुस्ताखी किया था, बुरा कहा था, उसकी वजह से 3 महीने तक हमने तुमसे बात नहीं की। 3 महीने हुजूर नाराज थे। कयामत तक लोगों को बताया, जबान से किसी को बुरा कहना और किसी को आयबदार बताना और किसी पर लानतान करना, किसी को गाली देना कितना बड़ा गुनाह। हुजूर 3 महीने तक अपनी बीवी से हुजूर ने बात नहीं की, नाराज रहे 3 महीने। इसलिए आओ आज नियत करो, हम किसी को गाली नहीं देंगे, इंशाल्लाह किसी को बुरा भला नहीं कहेंगे। पूरी बात का खुलासा यह है, जाबिर बिन सुलेम एक सहाबी हुजूर के पास आया, कहा मुझे नसीहत कीजिए। हुजूर ने 5 नसीहतें की। पहली नसीहत यह थी, तुम किसी को गाली मत दो, ये पहली नसीहत थी। दूसरी क्या नसीहत थी हुजूर की, उसके लिए अगली जुमा का इंतजार कीजिए। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। जो हजरात सुन्नतों से फारिग नहीं हुए उनसे गुजारिश है वो सुन्नतों से फारिग हो जाए।